पलामू जिले के मेदिनीगंज शहर के चमुहान चौक पर पुलिस प्रशासन की ओर से मॉकड्रिल का आयोजन किया गया। आपको बता दें कि ईद सरहुल व रामनवमी पूजा को देखते हुए एसपी रिश्वारमेशन के आदेश पर मॉकड्रिल का आयोजन किया गया। इस दौरान पूजा कमेटी और पुलिस प्रशासन को एक अभ्यास के दौरान बताया गया कि किस प्रकार से जुलूस के दौरान दंगा भड़के तो उसे कैसे त्वरित शांत करना है ताकि किसी को भी जान माल का नुकसान न हो। मॉकड्रिल के माध्यम से लोगों को बताया कि किस तरह से उपद्रवियों को पुलिस की टीम स्थल से भगाने का काम करेगी, कैसे लोगों पर पानी का बौछार किया जाएगा, कैसे घायल लोगों को अस्पताल पहुंचाया जाएगा, वहीं किस तरह से आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल में ले जाएगा। वहीं जब उपद्रवियों के द्वारा पथराव हो तो किस तरह पुलिस के जवान अनियंत्रित भीड़ को रोक पाए, ये सब सारी बातें को लेकर मॉकड्रिल का